बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो गाड़ियों में मौजूद रेडिएटर के फ़ैन पर है कि अक्सर लोग जो है वो कमेंट करते हैं, पूछते हैं, लोगों को परेशानी होती है कि यार गाड़ी का जो है वो रेडिएटर फ़ैन आवाज़ बहुत करने लग गया है। गाड़ी अक्सर जो है वो गाड़ी जब 50-60 हज़ार किलोमीटर या 1 लाख किलोमीटर के करीब चल जाती है ना, तो गाड़ी का जो फ़ैन है वो आवाज़ करना शुरू कर देता है। अब इसमें कौन कौन सी वजूहात होती हैं और उनका हल क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, और इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि जो सबसे पहले आपको हल बताऊं वो सबसे सस्ता और जो है वो आप ख़ुद भी कर सकें। और सबसे पहला हल जो है वो कौन सा है, तो देखें, फ़ैन का हमेशा कोई भी फ़ैन है उसका उसूल ये होता है कि जब फ़ैन चलता है तो इसने एक साइड से जो है वो हवा खींचनी होती है और दूसरी साइड को जो है वो आगे हवा फेंकनी होती है, यानी देनी होती है आगे किसी भी दूसरी साइड पे। तो अब ये जो है ये एक गाड़ी का फ़ैन है, देखें रेडिएटर का फ़ैन, इसकी अगर एक गूंज आ रही है, एक आवाज़ जो है वो शोर आपको लगता है कि पहले से काफ़ी बढ़ चुका हुआ है। पहले जो है वो बड़ा स्मूथ सा चलता था, सिर्फ ऐसे महसूस होता था कि फ़ैन चल रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा गूंज सी नहीं होती। लेकिन अब जो है वो एक बेस सी बनती है, अजीब किस्म की गूंज भी आती है, बाकायदा पता चलता है कि यार फ़ैन चल रहा है बहुत शोर से। तो शोर क्यों कर रहा है, उसकी वजह ये होती है कि देखें इस फ़ैन ने जो है इस साइड से जो है वो हवा खींचनी होती है और आगे जो है वो इंजन को या गियर की तरफ ऐसे यहाँ पर इधर को फेंकनी होती है, ठीक है, इस साइड से खींचनी होती है और इस साइड को फेंकनी होती है। तो अब देखें इसमें होता यह है, अक्सर औकात जब गाड़ी बहुत ज़्यादा चल जाती है तो ये वाली जो साइड होती है इसके कंडेंसर की, ये है AC का कंडेंसर जिसके अंदर गैस सर्कुलेट करती है, और ये वाला होता है इंजन का रेडिएटर। तो होता यह है कि जब गाड़ी बहुत ज़्यादा चल जाती है तो इसके आगे जो है वो मट्टी या ऐसे मच्छर वगैरह कुछ ना कुछ जम के, तो इसकी ये वाले जो सुराख ने, देखें ये तो कंडेंसर बिल्कुल नया इसके आर पार नज़र आ रहा है दोनों जालियों के अंदर से, लेकिन ये वाली जो जाली है अक्सर आप गाड़ी जो है वो पुराने मॉडल की या बहुत ज़्यादा चली हुई को 50-60 हज़ार किलोमीटर या 1 लाख किलोमीटर चली हुई गाड़ी देखेंगे, उसकी ये जाली हो जाती है बंद। सबसे पहले ये बंद होती है। तो होता ये है कि जब ये बंद होती है तो फिर इस रेडिएटर का फ़ैन जो है, इसकी जो सक्शन होती है जहाँ से इसने हवा खींचनी होती है, इसका जो है वो सिस्टम बंद हो जाता है और फिर इसका ज़ोर लगना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि एक तो गाड़ी के AC की परफॉर्मेंस पे फ़र्क पड़ता है, AC सही नहीं चलता, और दूसरा जो है जब इसका सक्शन वेव बंद हो जाता है तो फिर फ़ैन जो है वो ज़ोर लगाता है हवा खींचने के लिए, और उस ज़ोर की वजह से जो है इसके फिन्स, इसके पर जो है वो शोर करते हैं। ठीक है जी, एक चीज़ ये हो गई। उसके बाद जो है मिसाल के तौर पर अगर आपने जो है ये वाला ठीक है चेंज करवाया हुआ है, जैसे इस गाड़ी का नया है जी, AC का काम करवाया था तो ये कंडेंसर चेंज है, और उसके बाद ये वाला जो है आपने नहीं करवाया था, इसका रेडिएटर तब्दील नहीं करवाया था, तो होता ये है कि फिर ये वाला नया है, इसमें से तो हवा क्रॉस हो गई, लेकिन ये वाला रेडिएटर जो है इसकी जालियाँ जो है वो बंद हो सकती हैं। ठीक है, तो अगर ये बंद होगी तब भी सीन वही होगा कि सक्शन वे बंद हो गया और फ़ैन का जो है वो शोर ज़्यादा होगा। ठीक है जी, इसका हल ये है कि आप जो है वो अपनी गाड़ी को अक्सर औकात जो है जब भी गाड़ी वॉश करवाएं तो इसकी फ़्रंट वाली जाली जो है इसको अच्छे तरीके से वॉश करवाया करें, ताकि इसका सक्शन वे जो है खुला रहे और पंखे के जो हवा खींचने की सकत है वो ठीक रहे। उससे पंखे की जो है वो मोटर भी तंदुरुस्त रहेगी, जल्दी ख़राब नहीं होगी, और फ़ैन का शोर भी नहीं आएगा। दूसरी गूंज जो या शोर जो होता है वो कैसे होता है कि जैसे ये वाली मोटर है, ठीक है जी, ये मोटर अब लगी हुई है, देखें इसके बैक साइड पे बुश होता है, यहाँ पे फ्रंट पे जो है वो इसके बेरिंग होता है। तो जब गाड़ी बहुत ज़्यादा चल जाती है, तकरीबन ये फॉल्ट आता है गाड़ी में 2 लाख किलोमीटर चलने के बाद, तकरीबन जो है वो नॉर्मल देखा गया है। वैसे किसी गाड़ी में जो है वो पहले भी आ सकता है, या कुछ गाड़ियाँ समझ लें कि अच्छी भी चल सकती हैं, ज़्यादा भी चल सकती है मोटर। तो होता ये है कि जब इसका पीछे वाला ये बुश जो है वो मोटर का घिस जाता है, तो फिर जो है इसके ये वाले जो पर होते हैं ना, बुश घिस गया है, उसको चेक करने का तरीका ये है कि इसके पर जो है इसको आप पकड़ के ऊपर नीचे ऐसे, यानी इस साइड को ऐसे हिलाएंगे तो इसके अंदर जो है ना वे कड़क कड़क की एक प्ले आपको महसूस होगी, एक गैप आ गया हुआ है। वो प्ले इसी चीज़ की होती है कि इसका जो पीछे बुश होता है मोटर का वो घिस जाता है, जिसकी वजह से प्ले आती है, और प्ले आने की वजह से ये जो पर है ना फिर ऐसे मोटर ऐसे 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 शोर करने लग जाते हैं, ऐसे हिलते हैं ये पर। ठीक है, यहाँ पर भी बुश के अंदर मसला आ जाता है, या फिर इसकी फ्रंट साइड पे जहाँ पे ये पर फिन्स कसे हुए हैं उस साइड पे छोटा सा एक बेरिंग होता है। जब वो बेरिंग बहुत ज़्यादा साल मोटर चलती रहती है तो वो बेरिंग छोटा सा होता है, जो कि हर चीज़ की एक लाइफ है, तो वो बेरिंग भी ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो मोटर शोर कर सकती है। ठीक है, तो ये होती है जी फ़ैन के शोर करने की वजूहात, और ये इनका हल है। तो अगर मोटर जो है समझ लें कि मोटर आवाज़ कर गई है, तो कोशिश आपने यही करनी है कि इसकी
मोटर जो है वो तब्दील कर रहे हैं। ठीक है, काबली मोटर जैसे ये मोटर, इसको एक्सएलआई मोटर भी कहते हैं। हालांकि ये गाड़ी सुजुकी है लेकिन मोटर का नाम है एक्सएलआई मोटर इसको कहते हैं। होंडा में भी ये आती है, ये कल्टस गाड़ी है, इसमें भी यही लगी हुई है। तो ये मोटर आसानी से मार्केट में तकरीबन 3000-3500 रुपये की अच्छी मोटर जो है वो मिल ही जाती है। तो मोटर तब्दील करना ज़्यादा बेहतर है, ना कि आप बेयरिंग तब्दील करवाएं, बुश लगवाते फिरें, वो काम सही नहीं है। इसका मोटर तब्दील करना ज़्यादा बेहतर हाल है। और जो दूसरी चीज़ है उसका ये है कि आप इसका कंडेंसर, रेडिएटर वगैरह वॉश करवाते रहा करें, उससे जो है वो गाड़ी की परफॉर्मेंस बेहतर रहेगी, एसी की कूलिंग अच्छी होगी और गाड़ी हल्की फुल्की चलेगी। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।